हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू माय चैनल। चलतु आज कम कष्ट ओडिशार सबुठु प्रसिद्ध मिठा छेनापोड़ आज मुझे शिखेबी। बहुत ही इजी प्रोसेस। प्रथमे आपण फुल फैट क्षीर नेबे, सेटा हूँ बहुत इंपोर्टेंट। मुझे 1.5 लिटर क्षीर नहीं आउ से गोटे लेंबू पकईकि क्षीरटी भल कि छिंडेकी छेना बाहर करदेली। आउ छेनाटा को भल से धोई नेबे ताकि लेंबूर बास्नाटा पलैब। तापर किछि चीनी आउ गुजराती को ग्राइंडर रे ग्राइंड करदेबे। तापरे से छेनाटा को आपण भल से हाथ में मलिकी भल से मिक्स करने से चीनी आउ गुजराती गुंड पकईदेवे, किसी गुआ घी आउ मुझे पकई गोटे ही चामच सुजी। तापर से कौन करेंगे जो छेना छिंडे थे पानीटा अधा कप पानी से देकी भल से गोले ने और बेसी टाण भी रखिए। देखो एमती टिके ओदालिया थिबो छेना चकटाटा से कौन करली मु गोटे बेकिंग पैन रे 5 इंच बेकिंग पैन से घीरे ग्रीस कर देइथिली। तापरे से जो छेना चकटा को रखिकी माइक्रो ओवन भितर कन्वेंशन मोड रे 180 डिग्री रे फर्स्ट 30 मिनिट रखी। देखो 30 मिनिट रे मोर एते पोड़ी ही नथला, टिके कंचा थिला, तो तापरे मु आउ 20 मिनिट बसई देइथिली। तो टोटल मते एटा करिवा पे 50 मिनिट लागिथिला। आउ देखंतु टेक्सचरटा केते बढ़िया हेची, ऊपरटा बढ़िया से पोड़ी जाइथिला, भितरटा एकदम बढ़िया से नरम थिला। मु आपनको उल्टेकी भी देखौची। आउ खाइबा पई बहुत ही टेस्टी थिला। आपनको जदि रेसिपीटी भल लागिथिबो ताहले निश्चय करिवे। मु ग्यारंटी दउची आपनको थरे गले याको बारंबार बनेकी खाइबे। रहिली, नमस्कार, बाय बाय।